हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रवीण सोनी और आप देख रहे हो पीके प्रैंक टीवी चैनल। तो गाइस, मैंने वीडियो सबसे पहले तो सॉरी कि मैं वीडियो इतनी लेट डाल रहा हूं। कुछ कारणों की वजह से वीडियो में नहीं डाल पा रहा था और हो सकता है आगे भी ना डाल पाऊँ क्योंकि मेरे एग्जाम स्टार्ट होने वाले हैं। पर मैं कोशिश रहेगी कि अगली वीडियो जल्दी डालूँ। तब तक के लिए वीडियो एंजॉय करो और थंबनेल टाइटल देखकर तो आप समझ ही गए होंगे कि वीडियो किस पर है। तो चलो सीधे वीडियो की ओर चलते हैं, आ जाओ। No, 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 no. तो कैसी लगी वीडियो गाइस? अगर अच्छी लगी हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ और लाइक कर दो। सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलें जिससे मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। ये सब तो आप कर ही दोगे, भरोसा है मुझे। साथ ही साथ अगर हम इंस्टाग्राम में हो तो आ जाओ, वहाँ भी फॉलो करो। पीके प्रैंक टीवी चैनल सब उनका नाम है, फॉलो करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। JMD।